टीम से, पुलिस की जो टीम से, प्रशासन की जो टीम से, वो यहाँ पर पहुंच गई है। अब उसको बचाने की जो कार्रवाई है वो शुरू हो गई है। पूरी बिल्डिंग को खाली करा लिया गया है। आप देख सकते हैं कि कई सारे लोग हैं वो यहाँ पर खड़े हुए हैं। तो कुल मिलाकर देखा जाए इसलिए चल रही है, सुरक्षा के लिहाज से बहुत ज्यादा अहम है। अगर कोई भी परिस्थिति निर्मित होती है तो उससे यहाँ पर बिल्डिंग को बचाने की जो कार्रवाई है वो आप लोगों से अनुरोध है कि आप लोग घबराए नहीं। फायर ब्रिगेड, स्वास्थ्य विभाग और संबंधित विभाग आप लोग को रेस्क्यू करने के लिए आ रहा है। आप लोग चिंता न करें, किसी भी तरह की चिंता न करें। आप लोग सुरक्षित हैं, आप लोग किसी भी तरह का उपयोग न करें। देख सकते हैं कि कैसे यहाँ पर जो पूरा सिचुएशन है, सीन रिक्रिएशन है वो यहाँ पर हो रहा है। जो टीमें हैं आप लोगों को बचाने के लिए, सुरक्षित बताने के लिए आ रही हैं। आप लोग घबराए नहीं, बच्चों का विशेष ख्याल रखें, डरेगा एवं लिफ्ट का उपयोग न करें। आपकी स्थिति में चिंता करें, लिफ्ट का उपयोग किसी भी तरह न करें। आप लोग एनडीआरएफ की और एसडीआरएफ की टीम के साथ काम करेंगे। सभी टीमें आ रही है, आप लोगों को सुरक्षित निकालने के लिए हमारी सभी टीमें आ रही है। आप लोग चिंता न करें। आप लोग और यही है, यानी कि एयर स्ट्राइक होती है, उसके बाद एक मिसाइल गिरती है और आग लगती है और उसके बाद में नीचे आए, कोई भी व्यक्ति ऊपर क्यों ना जाए, कृपया करके छत की तरफ ना बढ़े। आप लोग नीचे आए, धीरे धीरे बुजुर्ग और बच्चों को आपस में धीरे धीरे लाए, जल्दबाजी किसी तरह की ना करें। हमने हम लोग चारों तरफ से बचाने के लिए टीमें लगा दी हैं। कृपया कर आप लोग डरे ना, कृपया कर आप लोग डरे ना, आराम से आप लोग बच्चों को डरे ना। ट्रीटमेंट के लिए ले जाया जा रहा है, क्योंकि ऐसे जो घटनाक्रम होते हैं उसमें लोग दूर हो जाइए, थोड़ा दूर हो जाइएगा। वो करेंगे, ये चीज़ यहाँ पर निर्धारित की जा रही है। ऊपर ही है वो तो। सर बताइए सर, क्या किस तरह की मोक ड्रिल है ये? यहाँ पे तरीके से लोगों को ये कह रहा है ग्वालियर के 3 इलाकों में इस तरह से मोक ड्रिल सभी से अनुरोध है कि कृपया इसके क्रॉस लाइन के बाहर हो जाए, क्रॉस लाइन के बाहर हो जाए। और यहाँ के रहवासियों से अनुरोध है कि आप घबराए नहीं। पुलिस की टीम, होमगार्ड की टीम, नगर निगम की फायर ब्रिगेड से पहुंच रही है। प्रशासन, पुलिस, पूरा प्रशासन आपके साथ है, आप बिल्कुल घबराए नहीं। किया जा रहा है, महिलाएं भी और आप लोग दूर हो जाइए, कृपया अनुरोध है, आप घबराए नहीं। होमगार्ड की एसडीआरएफ की टीम पहुंच चुकी है, एम्बुलेंस आ गई है, प्रशासन, पुलिस, फायर ब्रिगेड सब है। आप बिल्कुल नहीं घबराए, आपको सुरक्षित निकाला जाएगा, हड़बड़ी नहीं मचाएं।